चीज़ आप कचरे में फेंक देते हैं, कभी कभी उसी में ऐसी टेक्नोलॉजी छुपी होती है जो देखकर हैरानी होती है। लेकिन याद रखें, बिजली के एक्सपेरिमेंट्स हमेशा एहतियात के साथ किए जाते हैं। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, मैं हूं फुर्रुख और आप देख रहे हैं फुर्रुख इलेक्ट्रिक वर्क्स। आज मैं आपको एक पुराने 9 वॉट एलईडी बल्ब के सर्किट का इंटरेस्टिंग इस्तेमाल दिखाने जा रहा हूं। यह सर्किट खराब बल्ब से निकाला गया था और टेस्टिंग के दौरान इसकी इलेक्ट्रिकल कैपेबिलिटी को चेक किया गया। वीडियो में आप देख सकते हैं कि किस तरह एक छोटा इलेक्ट्रॉनिक सेटअप स्पार्क इफेक्ट प्रोड्यूस कर रहा है। ये सिर्फ एजुकेशनल और टेक्निकल डेमोन्स्ट्रेशन के लिए है, इसलिए ऐसे एक्सपेरिमेंट्स में हमेशा सेफ्टी को पहली तरजीह देनी चाहिए। मेरा मकसद आपको इलेक्ट्रॉनिक्स की दुनिया के इंटरेस्टिंग कॉन्सेप्ट्स दिखाना है और ये बताना है कि हर पुराना पार्ट बेकार नहीं होता। आपकी राय में पुराने इलेक्ट्रॉनिक पार्ट्स को रिसाइकिल करना कितना फ़ायदेमंद है? वीडियो पसंद आए तो फॉलो, लाइक, शेयर और रिपोस्ट ज़रूर कीजिएगा। फर्रुख इलेक्ट्रिक वर्क्स। अल्लाह हाफिज़।